पाणीपाग को नहीं पुणी बड़ अपडेट। पाणीपाग विभाग जो पूर्वानुमान करिथिला ताहा सत होइछे। बंगोपसागर रे पुणी एक लघुचाप सृष्टि होइछे, जहा प्रभाव रे राज्य रे विभिन्न स्थान रे प्रबल अति प्रबल वर्षा होई पारे। पश्चिम बंग और एहार पार्श्ववर्ती उत्तर ओडिशा उपकूल सक्रिय थिबा घूर्णिबलय प्रभाव रे सृष्टि हेला लघुचाप क्षेत्र। तेबे ଏହି ବିଷୟରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ପାଇବା ପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏବଂ ଚ୍ୟାନେଲଟିକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ପାଖରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ ଉପରେ ଅଲ୍ ସିଲେକ୍ଟ କରିନିଅନ୍ତୁ। ଲଘୁଚାପ କ୍ଷେତ୍ର ସହ ଜଡ଼ିତ ଘୂର୍ଣ୍ଣିବଳୟ ଦକ୍ଷିଣ ପଶ୍ଚିମ ଆଡ଼କୁ ଢଳି ରହିଛି। ଏହା କ୍ରମଶଃ ପଶ୍ଚିମ ଓ ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ଆଡ଼କୁ ଗତି କରିବ। ଆସନ୍ତା 2 ରୁ 3 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡ ଓ ଉତ୍ତର ଛତିଶଗଡ଼ ଆଡ଼କୁ ଗତି କରିବ ଲଘୁଚାପ। एने अपडेट देइछि पाणीपाग विभाग। प्रबल वर्षा राज्य विभिन्न जिले में आगामी 2 दिन प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क कला पाणीपाग विभाग। उत्तर पश्चिम को रेड अलर्ट पर बढ़ुची चिंता। उत्तर ओडिशा रे पुणी बन्या परिस्थिति सृष्टि हेबा नहीं बढ़ुची भय। आसंता 24 घंटा 4 जिला अति प्रबल वर्षा होई पारे, जोंथिपाई कि 4 जिला को रेड वार्निंग जारी करा जायछि। 4 जिला मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़ और संबलपुर रे 200 मिलीमीटर वर्षा हेबा नहीं पाणीपाग विभाग सतर्क रहिबा सह रेड अलर्ट जारी करछि। अति जरूरी काम नथिले घर बाहर को न जीवा पई परामर्श दिया जायछि, कारण 4 जिला मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़ और संबलपुर रे अति प्रबल वर्षा हेबो, तेणु आगुआ सतर्क रहिबाको परामर्श दिया जायछि। सेहिभଳି केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, नयागढ़, रायगढ़, कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर और नुआपड़ा जिले में प्रबल वर्षा ने येलो अलर्ट जारी करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विभाग। सेहिभଳି 13 जिले में अति प्रबल वर्षा हेबा नहीं पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करने सहित ऑरेंज अलर्ट जारी करिछि। 13 जिला बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, ढेंकानाल, देवगढ़, अनुगुल, बौद्ध, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, सोनपुर, कंधमाल, कलाहांडी, बलांगीर रे प्रबल वर्षा होई पारे। आसंता काली मध्य पश्चिम आभ्यंतरीण सह उत्तर उपकूल रे हेबो वर्षा। केन्दुझर, सुंदरगढ़ और देवगढ़, अनुगुल, झारसुगुड़ा, संबलपुर, बरगढ़ और नुआपड़ा जिले में प्रबल वर्षा हेबा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी करा जायछि। उत्तर उपकूल सह आभ्यंतरीण ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबो, किछि स्थान रे अति प्रबल वर्षा मध्य होई पारे। आसंता 13 तारिख जाए वर्षा लागि रहिबो। 7 तारिख जाए समुद्र अशांत रहिबो, जहाको नहीं मत्स्यजीवी को समुद्र जीवा को बारण करा जायछि।